Hey guys, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू रिएक्शन बॉक्स। मेरा नाम है जिया मेरा शांकर। नाम है ज़ोहैब शहबाज। So guys, आज इस वीडियो पे हम रिएक्शन देने वाले हैं वो है जिया शंकर की लेटेस्ट इंस्टाग्राम रील्स, जो कि प्रोफेशन से एक्ट्रेस हैं और मॉडल है या उनकी इंस्टाग्राम रील्स। सो वीडियो स्टार्ट करने से पहले हमारी आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, हमेशा की तरह हमारे यूट्यूब चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन पे क्लिक कीजिए ताकि हमारे आने वाली लेटेस्ट वीडियो आप तक बिना किसी रुकावट के पहुंच सके। सो स्टार्ट करते हैं वीडियो। ये जिया नहीं ये यार ये आई थिंक उन पे मेकअप वगैरह किया है ये है पीछे कौन है? क्या बात Empújamelo con लगे वो बादल जो कहता जाए राधा तेरी चुनरी और राधे। यार ये भी बड़ा बड़े वाला गाना बड़ा सुना हुआ है। तो देखिए पीछे सारी अच्छा कपड़े डाल अच्छा लग रहा है। कमाल है यार। यार बहुत आला यार, बहुत आला। कमाल। ओए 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 नाइस। ओहो ओए हाय हाय यार ये किलर लुक है यार। लड़कियों के स्लोमो पे तो हाय हाय फ्लैट हो जाते हैं, फ्लैट। ओए होए ड्रेस ड्रेस चेक करो, बटरफ्लाई की तरह तितली बने। अच्छा इसके एक्सप्रेशन देखिए। भाई You call me on the telephone, you feel so You tell me to come over, there's some games you wanna play. बहुत आला। Walk into your house, nobody's home. Just me and you and me alone. नाइस। स्माइल काफी ज्यादा क्यूट है। किलर स्माइल, किलर। और ऊपर से डिंपल। Sheets with you. डूब जाने को दिल करता है। I don't wanna play no games. I'm tired of always chasing ओह after you. मैन I don't give a कमाल है यार, बहुत आला। हाय हाय Never said Hi, hi. give a shit about you. कमाल है You डूड, never कमाल। share your toys or communicate. I guess I'm just a play date to you. अच्छा मैं इसका वेट कर रहा था। बहुत आला एक्सप्रेशंस, बहुत आला। ओए ओए यार बहुत आला एक्सप्रेशंस, क्या बात। ओ Boy, nice transition, man.
ये पकड़ दो, आधा। ये पकड़ तूने मिस कर दी। Okay, I'm House bored में in the जाना house पड़ेगा। and I'm in the house bored. Bored in the house and I'm in the house bored. Bored in the motherfucker in the house bored and I'm bored in the motherfucker in the house bored. Bored in the house, bored in the house bored. Yeah. Bored in the house, bored in the house Pizza. bored. I'm bored Whoa. in the Like motherfucker it's in just the house. preparing. Hey, so you bagged him. I'm a savage. Classy, bougie, ratchet. Sassy, moody, nasty. Oh, Hey, oh. stupid, what's happening? What's happening? I'm a savage. And keep my यार hands काफी free. मजे का डांस है यार। लुक चेक का यार बहुत ज्यादा। Please believe me, every word I say is true. Whoa, Oh real voice man, Please forgive me, can't stop loving you. Get in my wow. Please stop me, but divine intervention, I reckon it's again my turn to ये भी इनकी रियल लाइफ। learn some, but I won't hesitate. Oh, ओए ओहो ठीक है, क्या बात है, आला डाला। बहुत आला। तो गाइस ये थी जिया की लेटेस्ट इंस्टाग्राम रील्स जो कि काफी मजे की थी यार। यार काफी मजे की थी और बीच में जो उनकी वीडियोस थी मॉडलिंग वाली लाइक जो अपनी ड्रेसिंग उनकी चेंज हो रही थी वो काफी ज्यादा अच्छी थी। यार काफी हाँ। क्यूट लुक थी इनकी। इनकी ना वो जो स्माइल है ना स्माइल हाँ। उसको ना बड़ी पॉजिटिव वाइब आती है देख के, मतलब जब डिंपल पड़ता है ना तो डूब जाने को दिल करता। अच्छा 50 रुपए कट ओवर एक्टिंग के वजह मजे की बात ये अच्छे डांसर होने के साथ ये अच्छे सिंगर भी है हाँ, यार। जो अमीर लोग होते हैं ना लाइक वीआईपी मम्मी डैडी टाइप उनके अच्छा, जो अब गाने होते हैं वो भी जो होते हैं ना इंग्लिश में ही होते हैं। वो जो कोई हाँ हमारे जैसे कोई मिडिल क्लास है तो हाँ तो वाह जी वाह क्या बात है, पूरे सेंटेंस के साथ उन्होंने गाना एक्यूरेट गाया। वीडियोस में एक्सप्रेशंस काफी ज्यादा खूबसूरत थे और काफी ज्यादा क्यूट भी है। हाँ सो गाइस ये था हमारा आज का रिएक्शन। उम्मीद करते हैं आप सब लोगों को हमारा रिएक्शन पसंद आया होगा। हमारा रिएक्शन पसंद आते हैं हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट सेक्शन में अपनी राय के साथ कीजिए कि आपको हमारा रिएक्शन कैसा लगा। वाह। वीडियो को एंड करने से पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि हमें इंस्टाग्राम पे भी आप फॉलो कर सकते हैं, हाँ। DM भी कर सकते हैं अगर आपका मन करे तो कर लेना, वरना फिर क्या करें हम डिस्क्रिप्शन में हम लोगों ने लिंक दिए हुए जाए ताकि हमें फॉलो शॉलो करें यार। हमने इसीलिए दिए हैं कि आप DM लोग वगैरह करें। करें। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज। I stay loose, I stay hype.